चला करा ये बूढ़ा उखाड़ ले जाता नहीं नहीं, तो आपको कैसे पता चला कि हवाई अड्डा रहा है? रहा है कैसे? हमें पर हमें की पापा का जन्म जो है बहुत रामपुरा है, यहाँ पूरा ट्रेन ही रहा। अच्छा। यहाँ तक घर बने रहना तो बनते रहे, मकान कॉलोनी सब। वो अब हट गएगा? हट का घर पहले शहर रहा है और दूसरे चकेरी रहा। अच्छा। एयरपोर्ट का रिएक्टर है, वही गाड़ी आवा करती है, वही का थाना आ गया। अच्छा, एयरपोर्ट से लाए, तो आपको इन्हें बुलाए नहीं का? एयरपोर्ट से लाए, एयरपोर्ट से लखनऊ से। अब हम लोगन का क्या पता। हाँ वही तो, शासन पता है बता रहे। अच्छा।